मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल वाले घंटी आइकन को दबाइए। आने वाली लेटेस्ट वीडियो आपको मिलेगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है कि आप कैसे आप MI1 में नवंबर सिक्योरिटी पैच इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए इसके पहले दिखा देते हैं आपको। सेटिंग में जाइए। पहले सेटिंग में जाने के बाद सिस्टम में जाइए। सिस्टम में जाने के बाद सिस्टम अबाउट में जाइए। सिस्टम अबाउट में जाने के बाद जैसे सिस्टम अबाउट में जाइएगा, देखिए 66.1 MB का डाउनलोड फाइल है। तो चलिए इसको हम अभी डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करते हैं, कितना टाइम लगेगा अभी देखते हैं इसको। अभी नेट बहुत फास्ट चल रहा है, इसीलिए मैंने इसको भी डाउनलोड किया है। तो चलिए अभी देखते हैं कि कितना टाइम लेता है इसके डाउनलोड होने में। और जैसा कि आपको पता है कि दिसंबर या जनवरी में एंड्रॉयड पाई का अपडेट भी दिया जाएगा। तो इसका थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा कि पाई में है जो अपडेट, वो बहुत सारे फीचर्स लेके आएंगे। चलिए अभी दूसरा स्टेप चल रहा है इस अपडेट का। और इसमें अभी नवंबर सिक्योरिटी पैच में अभी टॉप 5 चेंज हुए हैं, जो कि इस वीडियो के बाद में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए इसको पहले अपडेट होने दीजिए। इस फ़ोन को लाइव डेमो में देखिए आप लोग कैसे फ़ोन अपडेट होते हैं। इसके बाद बताऊंगा इसका टॉप 5 चेंज, जो कि पहले से स्टेबल लग रहा है हमको। बस होने ही वाला है कुछ देर, बस सेकंड स्टेप भी पूरा हो गया है। और अभी स्टोरिंग हो गया। अभी देखिए फ़ोन को रिस्टार्ट मारना पड़ेगा। अभी रिस्टार्टिंग हो रहा है फ़ोन, उसके बाद आपका पूरा ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा नवंबर सिक्योरिटी पैच के साथ। अभी ये देखिए बूट लोगो आ गया है MI का। इसमें थोड़ा टाइम लगता है। अभी ये देखिए आ गया है, फिर से MI का लोगो आ गया है, जो अभी आपका फ़ोन रिबूट हो जाएगा। तो चलिए इसका थोड़ा वेट कर लेते हैं। और ये देखिए एंड्रॉयड 1 में आ गया है आपका फ़ोन। अभी आपका फ़ोन रिबूट हो जाएगा। तो चलिए इसके अभी क्या क्या चेंज हुए इसको देखते हैं इसके ऑन होने के बाद। ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, ताकि इसमें लाइव इंस्टॉलेशन बता रहा हूँ, इसलिए थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है। तो आप देखते रहिएगा वीडियो को पूरा लास्ट टाइम तक।
देखिए आपका फ़ोन अप टू डेट हो गया है। चलिए इसको भी खोलते हैं क्या क्या चेंज हुए हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में देखेंगे कि क्या क्या चेंज हुए हैं। तो अभी सेटिंग में हम जा रहे हैं। सेटिंग में जाने के बाद आपको सिस्टम में जाना है। सिस्टम में हम जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर दिखा रहा है कि 1 नवंबर का सिक्योरिटी पैच है 2018 और इसका बिल नंबर भी चेंज हो गया है। देखिए बिल नंबर चेंज हो गया है 9.6.80 जो इस महीने का है और 8.1 में भी एंड्रॉइड वर्जन है। तो आज का वीडियो यहीं तक है दोस्तों, कल फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।